वेलकम बैक गाइज, मेरा नाम है जीत। आप देख रहे हैं स्मार्ट टेक्नो। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक ऐसा हाई एंड पीसी बिल्ड जो दिखने में जितना सुंदर है उतना ही ज्यादा पावरफुल भी है। और ये बिल्ड होने वाला है पूरी व्हाइट थीम के ऊपर। तो चलिए इसके कंपोनेंट के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें लगने वाला सबसे पहला कंपोनेंट जो है वो है इसका कैबिनेट। इस बिल्ड के सुंदर दिखने में इस कैबिनेट का पूरा हाथ है। इस बिल्ड में हमने जो कैबिनेट यूज किया है वो है NZXT का H9 Elite। आइए देखते हैं हमें इस कैबिनेट में क्या क्या मिलता है। जैसा कि मैंने कहा था कि ये कैबिनेट अपने इस बिल्ड को चार चांद लगा देगा। उसका रीजन ये है, जब आपने इस कैबिनेट को देखा होगा तो आपने भी एक चीज नोटिस की होगी कि इसके अंदर आपको पूरा कंप्लीट इन्फिनिटी लुक मिलता है। मतलब आपको कोई भी डिस्ट्रक्शन नहीं मिलेगा जब आप एक पीसी को देखेंगे। वो ऐसा इसलिए है क्योंकि O11 डायनेमिक जो आता है उसके अंदर बीच में एक रॉड आती है जो एक डिस्ट्रक्शन पैदा करती है, और वो रोड इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगी, जिसकी वजह से इसका लुक बहुत ही ज्यादा सुंदर हो जाता है क्योंकि आपको कंप्लीट पूरे पार्ट देखने को इजीली मिलते हैं, कोई डिस्ट्रक्शन नहीं आता बीच में। सेकंड, इसमें सबसे सुंदर लगने वाली चीज मेरे को ये लगी कि इसके अंदर ऊपर की तरफ भी आपको फाइबर का एक प्लेट देखने को मिलेगा। जब कूलर आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो आपको ऐसा लगा कि कूलर हवा में फ्लोट कर रहा है। इस कैबिनेट में हमें देखने को मिलते हैं दो USB 3.2 के पोर्ट जो है Gen 1 और एक मिलता है Type C पोर्ट जो है Gen 2। एक आपको मिलेगा 3.5 mm का ऑडियो जैक और एक पावर बटन जो कि सब में होता ही है। ये कैबिनेट टॉप में सपोर्ट करता है 360 mm का रेडिएटर, और साइड में भी ये 360 mm का रेडिएटर सपोर्ट करता है, और बॉटम में भी ये 360 mm का रेडिएटर सपोर्ट करता है। पीछे की तरफ भी ये एक 120 mm का फैन सपोर्ट करता है। टोटल ये 10 120 mm के फैन सपोर्ट करता है, और जब ये पूरे फैन लग जाते हैं तो दिखने में बहुत ज्यादा सुंदर लगता है। अगर इस कैबिनेट के फ्रंट की बात करें तो वैसे कुछ मिलता नहीं है, बाकी एक लोगो लिखा हुआ है बढ़िया सुंदर, वो मिल जाता है। अब आप सोच रहे होंगे पूरा कैबिनेट कांच का बना हुआ है, इसमें एयर फ्लो का तो कुछ है ही नहीं। एयर फ्लो भी है। पीछे की तरफ जो पूरा पैनल है उसमें कंप्लीट मैश दिया हुआ है, तो एयर फ्लो का कोई टेंशन नहीं है। ऊपर की तरफ भी इसमें मैश है, तो जो ऊपर कूलर लगेगा उसका एयर फ्लो उसी मैश में से होकर निकलता है, तो एयर फ्लो का कोई झंझट नहीं है, हवा का बहाव पूरा बना रहेगा। हमने इस बिल्ड में जो मदरबोर्ड यूज किया है वो है गीगाबाइट का ROG DDR5 मदरबोर्ड। ये मदरबोर्ड चूज करने का सबसे मेन रीजन ये था कि इसके अंदर हमें लगाना है पावरफुल प्रोसेसर। आप समझ ही गए होंगे, खैर आगे उस टॉपिक पे आऊंगा मैं। इसका सबसे मेन फीचर जो है वो मिलता है इसमें एक विजन लिंक Type C पोर्ट। इस Type C पोर्ट के थ्रू आप 60 वॉट तक पावर डिलीवरी कर सकते हैं। इसके थ्रू आप वीडियो ट्रांसमिट भी कर सकते हैं। ये आपको अप टू 20 GB पर सेकंड की स्पीड प्रोवाइड कराता है। इस मदरबोर्ड में हमें मिलता है 2.5 GB का लैन पोर्ट और Wi-Fi 6E का सपोर्ट, और ये मदरबोर्ड सपोर्ट करता है अप टू 196 GB DDR5 रैम को। इस मदरबोर्ड में हमें मिलते हैं 4 M.2 NVMe के स्लॉट्स। इनमें से एक पोर्ट सपोर्ट करता है PCI Gen 5 को, और बाकी सारे PCI Gen 4 को सपोर्ट करते हैं। अब इतना भारी मदरबोर्ड अपन ने लिया है तो ऑब्वियसली उसका फायदा अपन उठाएंगे, तो इसीलिए हमने इसमें डाला है सबसे फास्टेस्ट प्रोसेसर में से एक आने वाला, वो है इंटेल का 4900K प्रोसेसर जो अभी लॉन्च हुआ ही है, और हमने इस बिल्ड में यही चूज किया। ये प्रोसेसर आता है 24 कोर एंड 32 थ्रेड्स के साथ में, और इसके साथ में हमें मिलता है इसमें 6 GHz की मैक्स टर्बो फ्रीक्वेंसी। इस बिल्ड में अब हम जो रैम यूज करने जा रहे हैं वो आती है G-Skill की Trident Z5 8GB 32 GB की 2 स्टिक्स। अब जो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है SSD, और हमने इसमें SSD यूज की है Aorus की ओर से आने वाली 2 TB की Gen 4 SSD, जिसकी स्पीड है 7300 Mbps की रीड और 6800 Mbps की राइट स्पीड के साथ में। अब इतने भारी कंपोनेंट को चलाने के लिए एक पावर सप्लाई हमें बहुत ही अच्छी क्वालिटी की लेनी पड़ेगी, इसलिए हमने चूज करी है कूलर मास्टर की ओर से आने वाली MWE 1250 वॉट की गोल्ड सर्टिफाइड पावर सप्लाई। ये आती है PCI 5.0 कनेक्टर के साथ में, क्योंकि आजकल सारे कार्ड ही PCI 5.0 कनेक्टर के साथ में आते हैं, तो अपन को ये कंपेटेबिलिटी के लिए चाहिए होगी। अब देखिए इतना भारी प्रोसेसर लगाया है तो वो गर्म भी उतना ही होगा, और उसको ठंडा करने के लिए हमें इसमें यूज करना है एक अच्छा कूलर, और इसमें हमने यूज किया है NZXT की ओर से आने वाला Kraken Elite 360 RGB वाला कूलर। और इस कूलर के साथ में आपको मिलती है एक छोटी सी LCD जिसके ऊपर आप बहुत सारे एनिमेशंस लगा सकते हो, या फिर टेम्परेचर चेक कर सकते हो, और भी बहुत कुछ कर सकते हो। और मैं अगर पर्सनली बताऊं तो मेरा वन ऑफ द फेवरेट कूलर है ये, क्योंकि इसमें जो डिस्प्ले की क्वालिटी आपको मिलती है ना वो बहुत ही शानदार है। इसका डिस्प्ले जो चलता है वो 60 FPS पे चलता है। बहुत ही शानदार कूलर है ये। अब इस बिल्ड में हम जो अगला कंपोनेंट यूज करने जा रहे हैं वो इस बिल्ड का सबसे भारी कंपोनेंट है। अब देखिए हमने जो मदरबोर्ड यूज किया था वो गीगाबाइट का Aero सीरीज का था, इसलिए हम जो ग्राफिक कार्ड यूज करने जा रहे हैं वो भी गीगाबाइट का ROG 4090 है। ये ग्राफिक कार्ड आता है 24 GB DDR6X मेमोरी के साथ में, और इसमें आप कंटेंट क्रिएशन का काम बहुत ही इजीली कर सकते हो। गेमिंग ऑब्वियसली इजीली हो ही जाएगी, और आपके 3D के रेंडर वगैरह भी बहुत ही स्मूथली निकलेंगे, एकदम मक्खन जैसे। अब हमारे मदरबोर्ड एंड ग्राफिक कार्ड को पावर सप्लाई करने के लिए हमने जो इसमें केबल यूज करी है वो है Lianli की स्ट्रीमर केबल। जैसा कि आप जानते हैं पूरा जो पीसी बिल्ड है वो व्हाइट थीम पे बना हुआ है। इसकी लुक को थोड़ा सा और एनहेंस करने के लिए इसमें हमने यूज की है स्ट्रीमर केबल, जैसा कि मैंने आपको बताया। इससे हमारे पीसी बिल्ड में 4 चांद लग जाएंगे। अब जैसा कि आपको मैंने बताया कि सारे कंपोनेंट हमारे पूरे हो चुके हैं और हमारा पीसी बिल्ड पूरा रेडी हो चुका है, और अब समय आता है इसके बी रोल्स को देखने का। तो चलिए रेडी है।
सो गाइस, कैसा लगा आपको हमारा ये व्हाइट थीम बिल्ड पीसी? मेरे को तो लगता है कि बहुत ही अच्छा लगा होगा, क्योंकि मेरा तो पर्सनली फेवरेट है ये वाला, क्योंकि इसमें जो कैबिनेट है ना, उसका जो लुक आ रहा है एकदम इन्फिनिटी टाइप का, बहुत ही दिखने में शानदार लग रहा था। एंड आई थिंक, मुझे लगता है इस कैबिनेट की वजह से लियानली वालों को बहुत टफ कंपटीशन मिलने वाला है। जहां तक लगता है कि टफ कंपटीशन मिल चुका है, क्योंकि उन्होंने ऐसा कैबिनेट लॉन्च कर दिया है जो जल्द ही मार्केट में अवेलेबल होगा। और उस कैबिनेट के अंदर जो आपको बिल्ड देखना है कैसा दिखेगा, तो वो भी हम जल्द हमारे चैनल पे लेके आने वाले हैं। तो बने रहेगा स्मार्ट टेक्नो पे। जब तक के लिए स्मार्ट टेक्नो साइनिंग ऑफ। परफेक्ट।